جی السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا کل تک جو چیزیں دیکھی تھی اس میں کوئی ایشو کسی کو؟ ڈسکشن کوئی ایشو نہیں ہے جی؟ That's great, yes. اچھا ہماری ڈسکشن چل رہی تھی کہ جناب کنزمپشن کے حوالے سے ہم چیزوں کو دیکھتے تھے اور ڈٹرمیننٹس آف دی کنزمپشن فنکشن اس کو ہم ڈسکس کر رہے تھے. واٹ ڈز دیٹ مین ڈٹرمیننٹس؟ جی کہ اکانومی میں آپ کی اکانومی میں کنزمپشن کو بڑھنا ہے کم ہونا ہے اس کے کچھ فیکٹرز ہوں گے جس کی بیس کے اوپر کنزمپشن کے اوپر افیکٹ آئے گا. وہ فیکٹرز کون سے ہیں؟ وہ فیکٹرز ہیں جناب آپ کے ریئل انکم. لا محالہ ہم نے بار بار یہ چیز ڈسکس کی کہ انکم بڑھے گی تو کنزمپشن میں اضافہ ہوگا. چینج ان انکم ول کاز چینج ان کنزمپشن. اسی ریٹ کے ساتھ نہیں ہوگا لیکن لا محالہ انکم کے بڑھنے سے کنزمپشن میں اضافہ ہوگا. فار ایگزامپل آپ کی 10,000 روپیہ سیلری ہے تو آپ اس میں سے 8,000-9,000 ہی خرچ کر سکیں گے, اور اگر آپ کی 1,00,000 روپیہ سیلری ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی آپ 70,000-60,000 خرچ کر سکیں گے. اب 8,000-9,000 سے 70,000 تک پہنچنے کے لیے جو جمپ چاہیے تھی وہ کس سے ملی آپ کو؟ آپ کی انکم میں اضافہ کے ذریعے سے. پھر ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, یہ بھی امپورٹنٹ فیکٹر ہے. وہ کہتے ہیں جناب اکانومکس بھائی جان سب کہتے ہیں کہ اگر آپ کی جو اکانومی میں ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے, مطلب غریب اور امیر کے درمیان میں تفریق زیادہ نہیں ہے, تو پھر تو آپ کی کنزمپشن, کیونکہ غریب لوگ زیادہ اپنی انکم کو کنزیوم کر لیں گے اور جو امیر لوگ ہوں گے ان کی کیونکہ بیسک نیڈز پہلے سے پوری ہو چکی ہوں گی, اگر انکم میں اضافہ بھی ہوگا تو وہ اپنی کنزمپشن میں زیادہ اضافہ نہیں کر سکیں گے, وہ زیادہ سیونگز کرنا شروع کر دیں گے. ایسا ہی نہیں ہے, ہم نے کافی ایگزامپلس میں دیکھ لیا. تو مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم فار لو انکم گروپ MPC for low income group is high. Low income group کے لیے MPC high ہوتی ہے اور high income group کے لیے اگر population میں ہے تو اس کے لیے MPC low. تو لو انکم گروپ MPC ہائی کا مطلب کیا ہے؟ مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم, ان کی انٹینشن, ان کے پاس اگر کوئی انکم آئے گی تو اس کو وہ خرچ کر دیں گے اپنے پاس سیو کرنے کے لیے, کیونکہ دے آر آلریڈی ان لو انکم گروپ, ان کی بیسک نیسیسٹیز ہی شاید ضروریات بھی پوری ہو رہی, تو اگر ان کے پاس کوئی انکم میں اضافہ ہوگا تو یہ اپنی انکم کو اسپینڈ کریں گے, خرچ کریں گے, کنزیوم کریں گے. اور ہائی انکم گروپ ڈیفینیٹلی ہائی ہے تو دیٹ مینس کہ ان کی پہلے سے ہی ضروریات پوری ہو چکی ہوئی ہیں, اگر مزید انکم میں اضافہ بھی ہوگا تو وہ اس کو سیونگ کے اندر لے کے جائیں گے, زیادہ کوانٹٹی کو, تھوڑی کوانٹٹی کو اپنی کنزمپشن میں اضافے کے لیے استعمال کریں گے. تو MPC از لو فار ہائی انکم گروپ, MPC از ہائی فار لو انکم گروپ. تو اسی وجہ سے آپ کی ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ول ڈیٹرمن کہ آپ کی اکانومی میں اضافہ کنزمپشن کے اندر کتنا ہوتا ہے. اگر آپ کی جو نیشنل انکم میں اضافہ ہوا ہے وہ سارا امیر لوگوں کے ہاتھوں میں چلا گیا ہے تو وہ زیادہ تعداد, زیادہ مقدار کو
सेव कर लेंगे और निस्बतन थोड़ी तादाद थोड़ी मिकदार को कंजम्पशन के लिए खर्चे के लिए इस्तेमाल करेंगे। और आपकी नेशनल इनकम में जो इजाफा हुआ है वो अगर लो इनकम ग्रुप के पास गया है, गरीब तबके के पास गया है, तो वो ज्यादा कंजम्पशन के अंदर इस्तेमाल करेगा। आपकी नेशनल इनकम, नेशनल कंजम्पशन जो उनकी है वो ज्यादा बढ़ेगी, क्योंकि उनकी बेसिक नीड, बेसिक नेसेसिटी नहीं पूरी हो रही। थर्ड वन, एक्सपेक्टेशन ऑफ प्राइस चेंज। प्राइस चेंज की एक्सपेक्टेशन के ऊपर भी कंजम्पशन बढ़ती और कम होती है। आप फ्यूचर प्राइस की प्रेडिक्शन के ऊपर आप कंजम्पशन कम या ज्यादा करते हैं, ये हम रूटीन में देखते हैं। अपनी पेट्रोल की प्राइसेस, यार कल गवर्नमेंट ने 5 रुपए पेट्रोल की प्राइस बढ़ा देनी, चल आज ही टैंकी फुल करा लेते हैं, आज जरूरत नहीं भी है लेकिन आज स्पेंडिंग की जा रही है, क्यों? फ्यूचर प्राइसेस को देखते हुए। और इसी तरह से कि कल पेट्रोल की प्राइसेस यार 5 रुपए कम हो जाएगी, चल आज पेट्रोल नहीं डलवाते कल डलवा लेंगे, तो क्यों अपनी कंजम्पशन को डेफर किया जा रहा है? फ्यूचर प्राइसेस को देखते हुए। फ्यूचर प्राइस की एक्सपेक्टेशन हमारी करंट कंजम्पशन को कम या ज्यादा करती है। देन चेंज इन फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी क्या है? फिस्कल पॉलिसी होती है, जिसमें हमने तफसील में पढ़ना भी है, फिस्कल पॉलिसी इज द पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट रिगार्डिंग टैक्स एंड स्पेंडिंग। गवर्नमेंट स्पेंडिंग, जिसको हमने जी से बार बार बात कही है, टैक्स एंड स्पेंडिंग, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी होगी उसको हम फिस्कल पॉलिसी कहेंगे। तो इफ लो इनकम हाउसहोल्ड आर टैक्स्ड मोर देन ओवरऑल कंजम्पशन डिक्रीजेस। अगर हमने पहले ही देखा है कि लो इनकम ग्रुप के पास हाई प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम होती है, तो अगर इनको टैक्स ज्यादा कर दिया, इनके ऊपर टैक्स भी लगा दिया, टैक्स भी लगा दिया, इनसे कहा जी कि आपकी इनकम जो पहले थी उसमें से भी हमें कुछ टैक्स दे दें, तो इनकी एमपीसी हाई है तो आपकी कंजम्पशन ओवरऑल इकोनॉमी की कम हो जाएगी। चेंजेस इन इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट के अंदर चेंजेस भी इंपैक्ट करते हैं। अब इंटरेस्ट रेट के अंदर चेंजेस किस तरह से इंपैक्ट करते हैं? इंटरेस्ट रेट इंक्रीजेस डिक्रीजेस द अमाउंट ऑफ डिस्पोजेबल इनकम बाय इंक्रीजिंग मॉर्गेज रीपेमेंट एंड दैट रिड्यूस कंजम्पशन। दो चीजें होती हैं इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होने से। इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट फॉर एग्जाम्पल इंक्रीजेस, अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होता है तो क्या होता है? दो काम होंगे, एक तो आपकी जो कॉस्ट है, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग, वो बढ़ेगी। बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? आपने जो कर्जे लिए हुए हैं उस कर्जे के ऊपर जो आपको पैसे वापस करने हैं उसके ऊपर इंटरेस्ट जो आपने वापस करना है, वो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग बढ़ेगी। जब कॉस्ट ऑफ बोरोइंग बढ़ती है तो आपकी इनकम में से, आपको जो नेशनल इनकम हुई उस नेशनल इनकम में से ज्यादा हिस्सा अब हमें कॉस्ट ऑफ बोरोइंग की सूरत में, इंटरेस्ट की सूरत में पे करना पड़ जाएगा, तो डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम रिड्यूस हो जाएगी। और दूसरी सूरत है आपकी सेविंग्स बिकम अट्रैक्टिव। दूसरा काम ये हुआ, जब इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हुआ बढ़ने से आपकी कंजम्पशन के ऊपर दो सूरतों में असर पड़ा। वन, आपकी डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम डीपीआई रिड्यूस हो गई, और दूसरा आपकी सेविंग्स अट्रैक्टिव हुई, लोगों ने सेविंग्स में पैसे रखवाने शुरू कर दिए, कंजम्पशन करने को, इन्वेस्टमेंट करने को छोड़ देंगे, सेविंग्स के अंदर ज्यादा अट्रैक्शन हो जाएगी। तो ये दो वजूहात की बिना पे
आपकी कंजम्पशन के ऊपर, आपकी नेशनल इनकम के अंदर, नेशनल कंजम्पशन के अंदर इफेक्ट आएगा। तो ये डिटर्मिनेंट्स थे हमारे कंजम्पशन फंक्शन के। फिर वही कीन्स ने हमें जो बातें बताई, हमने सी नॉट कहा था उसको, यहाँ पे ए इसने कह रहा है सिंपल, और बी वाई ऑटोनोमस कंजम्पशन है, दिस इज द लेवल ऑफ कंजम्पशन दैट वुड टेक प्लेस इवन इफ इनकम वाज जीरो, इफ एन इंडिविजुअल इनकम सेल जीरो, सम ऑफ इट एग्जिस्टिंग स्पेंडिंग कुड बी सब्सटेन्ड बाय यूजिंग सेविंग्स और बाय बोरोइंग इनकम। वही हमारी कंजम्पशन फंक्शन, दिस इज आवर कंजम्पशन फंक्शन एंड दिस इज आवर 45 डिग्री लाइन, हेल्पिंग लाइन, जो हमारी हमारी काफी डिटेल में सारी डिस्कशन इसके ऊपर हो चुकी हुई है, इम्प्लीकेशन भी, और शिफ्ट इन कंजम्पशन भी हमारी, जब कोई कंजम्पशन में शिफ्ट आती है अदरवाइज देन नेशनल इनकम, नेशनल इनकम में आएगी तो वो तो इसी तरफ ही आएगी क्योंकि नेशनल इनकम और कंजम्पशन को हम यहाँ पे देख रहे हैं, लेकिन अदरवाइज देन द नेशनल इनकम किसी वजह से आपकी कंजम्पशन में फर्क आता है तो क्या होगा, इंटरेस्ट रेट हो गया या बाकी जो हमने डिटरमिनेंट सारे पढ़े उनकी वजह से, तो आपकी शिफ्ट होगी, आपकी नेशनल इनकम आपकी कंजम्पशन कर्व शिफ्ट कर देगी। और अगर एमपीसी के अंदर चेंज आ जाता है, एमपीसी क्या थी, वो स्लोप ऑफ द कर्व है, एमपीसी स्लोप ऑफ दिस कर्व, और अगर स्लोप ऑफ द कर्व के अंदर चेंज आ जाएगा तो आपकी कर्व मूव करेगी इस तरह से, एमपीसी में अगर चेंज आता है तो। एमपीसी याद है ना, एमपीसी क्या था, चेंज इन कंजम्पशन ओवर चेंज इन इनकम, तो इसकी स्लोप नहीं है ये, अगर स्लोप में कोई चेंज आता है तो डेफिनेटली हमारी कर्व पहले अगर फ्लैटर थी तो फ्लैटर से थोड़ा सा स्लोप इसका बढ़, और सेविंग्स का फंक्शन ये वही सेविंग्स हमारे सामने माइनस में थी, फिर जीरो पे आई और फिर सेविंग्स का वही डिस्कशन है, कोई इसमें नई चीज नहीं है जी। प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम और प्रोपेंसिटी टू सेव, चेंज इन इनकम, टोटल स्पेंडिंग ऑन कंजम्पशन, टोटल इनकम, एपीसी, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, एपीसी इज एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। एवरेज किस तरह से निकालते हैं, टोटल पे को, आपकी टोटल कंजम्पशन को टोटल इनकम पे डिवाइड किया तो एवरेज निकल गई, और एमपीसी क्या है, चेंज चेंज इन कंजम्पशन और चेंज इन इनकम, उसकी बात कर रहे हैं। एमपीसी और एमपीएस, एमपीएस क्या था, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, तो जो हमारी अंडरस्टैंडिंग एमपीसी की है वही एमपीएस के लिए भी है, कि चेंज अगर इन कंजम्पशन इनकम में आई है, चेंज इन इनकम, इट विल ईदर गो टू द चेंज इन कंजम्पशन और इट विल ईदर गो टू द चेंज इन सेविंग। तो इसी तरह से जिस तरह से कंजम्पशन हमारा एमपीसी कैन नॉट बी मोर देन वन और कैन नॉट बी लेस देन जीरो, क्यों, क्योंकि या तो इनकम ने कंजम्पशन के अंदर सारी की सारी चली जाए तो वन हो जाएगा, कोई कंजम्पशन के अंदर चाहे सारी की सारी सेविंग में चली जाए और जीरो इधर चला जाए तो जीरो हो जाएगा, जीरो से नीचे नहीं जा सकता। इसी सिस्टम के अंदर, इसी के तहत एमपीएस, एमपीएस क्या है, चेंज इन सेविंग ओवर चेंज इन इनकम, एमपीएस भी कैन नॉट मोर देन वन एंड कैन नॉट लेस देन जीरो, उसी वजह से जो वजूहात हमने एमपीसी के लिए बातें की, तो एमपीसी और एमपीएस दोनों को हमने देख लिया। और सेकंड चीज जो हमें जरूरी है, एमपीसी प्लस एमपीएस will be equal to one, MPC और MPS एक के बराबर होंगे, clear है।
इसको ये कैसे हुआ एमपीसी और एमपीएस एक के बराबर, ये देख लेते हैं। हमने कहा चेंज इन कंजम्पशन प्लस चेंज इन सेविंग इज इक्वल टू चेंज इन इनकम, और अगर पूरी को हम चेंज इन इनकम के साथ डिवाइड कर दें तो क्या होगा। तो ये क्या है, ये एमपीसी प्लस ये क्या है एमपीएस और ये क्या है वन। इस तरह से हमने ये भी देख लिया कि एमपीसी और एमपीएस दोनों एक के बराबर होंगे, ये एमपीसी और एमपीएस विल बी इक्वल टू वन। जी ये एक कंजम्पशन स्केड्यूल उसने हमें बना के दिया, जीरो इनकम वन कंजम्पशन, वन इनकम 1.6 कंजम्पशन। एपीसी क्या है, टोटल कंजम्पशन डिवाइडेड बाय दी टोटल इनकम, 1.6 डिवाइडेड बाय 1.6 आ गया। और एमपीसी क्या है, मार्जिनल कंजम्पशन, चेंज इन कंजम्पशन, चेंज इन कंजम्पशन क्या है इनकम, एमपीसी 0.6, वन की इनकम से फर्क आ रहा है। फिर 2.2 कैसे आया, कंजम्पशन बढ़ गई आपकी और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम 0.6 कांस्टेंट रहा, कांस्टेंट है आपकी इनकम में से 60% कंजम्पशन के अंदर जाता है और 40% सेविंग्स के अंदर जाता है। जी मैं खुद से बात कर रहा हूं कि आगे किसी को समझ भी आ रही है। तो उसी को उसने तरतीब 2.2 डिवाइडेड बाय 2 किया, दैट इज 1.1 एंड इसका जो गैप आया दैट इज 0.6। फिर 0.6 एमपीसी क्योंकि इक्वल हमने कंसीडर की है, 3.93, 2.8 डिवाइडेड बाय 3 किया 0.93 एंड एमपीसी 0.85, 0.80, 0.77, 74, 73, 71, 70 एंड 0.6 हमारा रहा। इसी तरह से ये हमारा कंजम्पशन का स्केड्यूल बढ़ता गया 0.6 के हिसाब से। अच्छा डिटरमिनेंट्स ऑफ सेविंग्स किस तरह से बढ़ती हैं, वो पहली बात तो वही लेवल ऑफ इनकम, इनकम बढ़ेगी तो वो डायरेक्ट रिलेशन टाइम इनकम से सेविंग्स में जाएगी, जिस तरह से कंजम्पशन में जाती थी उसी तरह से सेविंग्स में भी जाएगी। नेट वेल्थ आपके लोगों के पास कितना उनके पास वेल्थ है, अगर लोगों के पास वेल्थ ज्यादा होगी, वेल्थ क्या होती है दौलत, अगर वो दौलत पहले से ज्यादा है तो इसका मतलब है कि वो सेविंग्स करने को पहले से ही उनके पास पैसे पड़े हुए हैं। कंज्यूमर लेस इंक्लाइंड टू स्पेंड एंड मोर इंक्लाइंड टू, आपके पास दौलत की कमी आ जाए, फॉर एग्जाम्पल आपके बैंक बैलेंस में कोई पैसे थे 1,00,000 रुपए, वो आपने कंज्यूम कर दिए, तो फिर क्या करेंगे, अगली इनकम में से कोशिश करेंगे यार 1,00,000 का बैलेंस मैं जरा मेंटेन कर लूं, पहले जरा अपना एक लेवल नेट वेल्थ का एक लेवल तो मेंटेन कर लूं, फिर मैं जरा कंजम्पशन वगैरह करूंगा, पिछले पहले मैंने जो सेविंग की हुई थी वो सारा मैंने स्पेंडिंग कर दी है, तो मैं जरा अपनी सेविंग दोबारा से बिल्ड कर लूं, दौलत को दोबारा से बढ़ा लूं, तो फिर सेविंग्स की तादाद कम हो जाएगी, नेट वेल्थ कम होने से सेविंग्स की तरफ लोग ज्यादा चले जाएंगे। इंटरेस्ट रेट वही जो मैंने बात कही थी कि इंटरेस्ट रेट की सूरत में आपकी सेविंग इफेक्टिव हो जाती है, इंटरेस्ट रेट बढ़ने से लोग सेविंग्स ज्यादा करना शुरू कर देते हैं, और इंटरेस्ट रेट कम होने से सेविंग लेस इफेक्टिव हो जाती है, लोग सेविंग्स करने की बजाय स्पेंडिंग करने को ज्यादा इफेक्टिव समझते हैं। ऑब्जेक्टिव एंड इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आपकी मामलात को, अगर आपका जो एनवायरनमेंट है सोशली आप सिक्योर हैं तो आप अपनी स्पेंडिंग करने को ज़्यादा प्रेफर करेंगे,
लेकिन अगर इंस्टेबिलिटी है, जैसे फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान कहलाता है, इंस्टेबिलिटी है, तो जिस शख्स के पास थोड़े बहुत पैसे आएंगे वो कहेगा यार पता नहीं कल क्या हालात हों क्या ना हो, तो थोड़े से सेविंग्स भी रखनी चाहिए, ठीक है। तो इनसिक्योरिटी इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स की वजह से भी होते हैं, सब्जेक्टिव मोटिवेशन फॉर सेविंग, मल्टीपल फैक्टर दैट मोटिवेट इंटरप्राइज टू सेव, प्रोवाइड फॉर फ्यूचर नीड्स, टू बिल्ड अप ए रिजर्व, अनफोर्सिन कंटीजेंसी, अंडरटेक बिजनेस प्रोजेक्ट एंड एक्सपेंड बिजनेस इन्वेस्टमेंट, कुछ और फैक्टर्स भी हैं सब्जेक्टिव हैं जिनकी वजह से सेविंग्स के ऊपर आपका फोकस हो सकता है। देन लेट्स मूव टू इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट में हमने क्या देखना है, वही जो हमारा बातचीत चल रही है, जो चलो जी सिद्धत का ख्याल है कि इन्वेस्टमेंट को कल पढ़ लेते हैं, और कल हम पढ़ लेते हैं, लेकिन अब हमारे पास टाइम कुछ कम रहता जा रहा है। जनवरी में वी नीड टू कंक्लूड द टोटल कोर्स, तो इंशाल्लाह कल पढ़ते हैं इस इन्वेस्टमेंट को। अल्लाह हाफिज़।